हेलो एवरीवन, वेलकम टू टेक्नोमैड। आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट होने वाला है क्योंकि आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं नए वन प्लस बड जेड स्टीव हैंगटन एडिशन और देखते हैं क्या वन प्लस वही डिलीवर कर पाता है जो ये कहते हैं, और साउंड टेस्ट भी करेंगे और देखते भी कैसा दिखता है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड टू द अनबॉक्सिंग। तो बॉक्स तो बड़ा इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। यहाँ पे लिखा है स्टीव हैंगटन, जो कि कस्टमाइज्ड है इनके द्वारा। और फिर यहाँ पे लिखा है बेस बूस्ट, 20 आवर्स ऑफ बैटरी लाइफ, वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंस, कंफर्टेबल एंड कूल डिज़ाइन, जो कि ऑलरेडी है ही। एंड बाकी तो लिखा है सीमलेस कनेक्शन, तो देखते हैं कितना सीमलेस है। और पीछे इन्फॉर्मेशन लिखा है कब लॉन्च हुआ है, प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन। तो लेट्स सी इसके अंदर भी क्या है। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लुक है यहाँ पे। काफ़ी सारे ग्राफिटी वगैरह बना है, काफ़ी सारे डिज़ाइंस भी है जो कि अपेरेंटली स्टीव हैंगटन ने बनाया। पता नहीं कौन है, बट सुना है कि न्यूयॉर्क का बेस कोई डिज़ाइनर है जो कि ऐसे ग्राफिटी आर्ट वर्क्स करता रहता है। और इसके अलावा इसको साइड में रख देते हैं। फिर हम लोग इसके अंदर बॉक्स के अंदर है यहाँ पे और क्या क्या चीज़ें देखने को मिलते हैं। ओके, रेड केबल क्लब मेंबर का कोई कार्ड। ओके, लेट्स सी। और इसके अलावा यहाँ पे बंच ऑफ मैनुअल्स जो कि हमें ज़रूरत नहीं है, वारंटी सेफ्टी कार्ड्स। और इसके अलावा यहाँ पे एक छोटा सा वायर देखने को मिल जाता है हमें। फिर उसके अलावा और कुछ नहीं है, तो इसको रखते हैं हम साइड में और देखते हैं ये बड्स कैसा है। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा कवर है यहाँ पे। सो लेट्स ओपन दिस अप। काफ़ी लाइट सा फीलिंग आ रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे एज यू कैन सी ग्रीन, पर्पल, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा शेड भी है। और बॉक्स खोलते ही यहाँ पे पेयरिंग का ऑप्शन भी आ जाता है। और पीछे है पेयरिंग के बटन, टाइप सी, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, जो कि अपेरेंटली 5 मिनट्स में हाफ आवर डे का बैटरी दे देता है। उसके अलावा यहाँ पे बॉक्स थोड़ी लाइट सी है और पता नहीं ड्यूरेबिलिटी कैसा है, बट प्रोबेबली हाथ से गिर जाएगा तो टूट जाने का भी चांसेस हो सकता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग सा यहाँ पे पैटर्न्स बनाए हुए हैं, ग्रीन, कभी शेड, एक ईयरपॉड्स जैसा बनाने की कोशिश। और फिर यहाँ पे ग्रीन कलर का देख सकते हैं। यहाँ पे दो अलग अलग कलर के बने हुए हैं जो कि काफ़ी सुंदर लग रहे हैं और काफ़ी अट्रैक्टिव सा लुक भी दिया जाता है। अब बॉक्स को साइड रख देते हैं थोड़ा, तो इसको पेयर करके देखते हैं हम। तो फ्लैप ओपन करते ही पेयरिंग का ऑप्शन आता है। यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे आ गया जैसे वन प्लस बड जेड कनेक्टेड। तो चलिए यूज़ करके देखते हैं कि साउंड टेस्टिंग भी हो जाए कि कैसा है इसमें। यहाँ पे काफ़ी अच्छा फिट आया है और निकलता तो बिल्कुल नहीं है। तो फिटिंग्स कान में प्रॉपर बैठा हुआ है यहाँ पे। और एज यू कैन सी यहाँ पे ग्रीन भी है, यहाँ पे थोड़ा पर्पल से शेड है। काफ़ी इंटरेस्टिंग से लुक दे रहा है। और आई एम श्योर रास्ते में जब आप चलेंगे पहन के तो आई एम श्योर कि सब लोग आपकी तरफ ज़रूर नजर देखेंगे। सो साउंड टेस्ट भी कर लेते हैं कि कैसा आ रहा है यहाँ पे बड्स पे म्यूजिक। I know that you're afraid, it feels like every
seconds are slipping away, you're slipping away, and you think back to a time that you were lost. Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. You say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. And now you're out of time. और आप अभी सुन रहे हैं वन प्लस बड जेड से माइक टेस्टिंग। तो आई गेस मेरी वॉइस क्लियर आ रही होगी, क्योंकि मैंने जितना टेस्ट किया तो ऑडियो थोड़ी बहुत कभी कभी लगती है कि रोबोटिक्स ही है, बट ओवरऑल वॉइसेस क्लियर ही आते हैं एंड इट्स गुड फॉर अ रेगुलर यूज़ एंड आउटडोर नॉइज़ भी थोड़े बहुत कैंसिल हो जाते हैं। तो ओवरऑल माइक टेस्ट में माइक का तो परफॉर्मेंस अच्छी है। तो आप साउंड टेस्ट के बारे में बात करते हैं। साउंड्स थोड़ी लाउड सी है। आई वोंट से कि एप्पल एयरपॉड्स प्रो जितना अच्छा है, बट फॉर रेगुलर पर्पस इट विल बी गुड टू गो। एंड आउटसाइड के नॉइजेस भी थोड़े बहुत ब्लॉक कर लेता है, बट इसमें एक्टिव एएनसी नहीं है। और यहाँ पे आप टच कंट्रोल्स भी है, तो टच कंट्रोल से आप क्लिक करके या फिर टैप करके या फिर स्लाइड करके आप म्यूज़िक चेंज कर सकते हैं और प्ले नेक्स्ट या फिर प्रीवियस म्यूज़िक सब कुछ कर सकते हैं। बट इसका काफ़ी एक इंटरेस्टिंग सा फीचर है कि गानों से निकालने से ही म्यूज़िक जैसे ऑटोमेटिकली पॉज हो जाता है। एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग सा चीज़ है, क्योंकि मैंने कभी नहीं देखा कि एप्पल एयरपॉड्स या कहीं और में की निकालने से, या फिर कहीं आपको किसी से बात करना हो तो आपने एयरपॉड निकाल दिया तो वो गाना पॉज भी हो जाता है एंड फिर यहाँ पे लगाने से प्ले भी हो जाता है ऑटोमेटिकली। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है, और ये डेली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा यूटिलाइज्ड हो जाएगा। और साउंड्स यहाँ पे काफ़ी मेलोडियस है, और वन प्लस बड्स की ईयरफोन्स काफ़ी अच्छे भी होते हैं। तो ग्रेट जॉब वन प्लस। एंड आई होप कि और फर्मवेयर अपडेट आने से ये ईयरफोन्स का साउंड भी काफ़ी अच्छे हो जाने वाले हैं, और शायद आई गेस और फीचर्स आ सकते हैं, जैसे वन प्लस इंटीग्रेटेड ऐप है। और इन केस आपको टच कंट्रोल्स वन प्लस के फ़ोन में कॉन्फ़िगर नहीं है या फिर कोई और फ़ोन में आप यूज़ करें, तो आप एक दूसरा ऐप है कि जिससे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। एंड आई विल लीव द लिंक्स इन द डिस्क्रिप्शन कि आप अगर वन प्लस खरीदे या फिर कोई भी आपका टच सेंसिटिव ईयरफोन्स खरीद ले, तो उससे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ऐसे प्ले नेक्स्ट या फिर पॉज या फिर कुछ भी जिससे टच से होता है, जैसे एप्पल एयरपॉड्स में होता है। So I would say कि OnePlus definitely did a good job, and मेरे पर्सनल यूजेज of around 4 months से कि ये ईयरफोन्स काफ़ी अच्छे परफॉर्म किए हैं, और मैं अभी भी यूज़ करता हूँ क्योंकि ये इतना सीमलेसली इंटीग्रेट हो जाता है OnePlus के डिवाइसेस स्पेशली एंड दूसरे डिवाइसेस से भी। एंड मोरओवर की केस का थोड़ा इशू हो सकता है कि थोड़े से डिस्टेंस से गिरने से आपका क्रैक्स आ सकते हैं, जैसे प्लास्टिक केस एंड जैसे एप्पल एयरपॉड्स में होता है, मेटलिक केस नहीं है। एंड इसके लिए आप मैं रेकमेंड करूँगा आप जैसे एक रबर केस है ऐसे लगा सकते हैं, तो इससे आपका काफ़ी सेफ रहेगा, और प्रोबेबली जो कलर्स है ग्राफिटीज़ है उसका भी थोड़ा सा अच्छे से कलर फेड होने से बच जाएगा। एंड उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि इन केस आपको केस भी खरीदना हो तो आप डायरेक्टली मेरे अमेजोन के लिंक से खरीद सकते हैं। एंड सो दैट्स इट फॉर द रिव्यू, एंड आई वुड से OnePlus did a great job, and definitely if you want to buy it, go for it. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो डेफिनेटली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए,
एंड किसी को अगर वन प्लस बड जेड ये ईयरफोन्स खरीदना है तो डेफिनेटली मेरे वीडियो या रिव्यू शेयर कीजिए और स्टे ट्यून फॉर मोर अनबॉक्सिंग एंड मोर कोडिंग एंड वीडियो ट्यूटोरियल्स।